अल्लाम नाजरीन मैं अब्बास खान हूँ आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे आज के एपिसोड में हम आए हैं नादरा बेगम के मकबरे के ऊपर सबसे पहले मैं आपको इसकी लोकेशन थोड़ी सी बता देता हूँ ये मकबरा लाहौर में उमर कलोनी में दरबार हजरत मियाँ मीर के बिल्कुल साथ में वाक़ हुआ है अब ये दरबार हज़रत मियाँ मीर मगरे वाली साइड पर और ये इसके बिल्कुल मशरक़ वाली साइड के है ये अब तो इसकी थोड़ी सी लोकेशन होगी अब मैं आपको इसकी शॉर्ट से हिस्ट्री बता देता हूँ कि यह मकबरा किन का है और इसकी बाकी डिटेल क्या है नाद नादरा बेगम के नाम से जो मशहूर मकबरा ये बेसिकली ओरिजिनल जो नाम था वो नादरा बानो बेगम था ये हमारे मुग़ल शहनशाह जहांगीर की पोती थी और उनके सबसे जो बड़े बेटे थे शहजादा परवेज़ जो कि तारीख़ में परवेज मिर्ज़ा के नाम से मशहूर हैं ये उनकी बेटी थी और परवेज़ मिर्ज़ा का जो मज़ार है वो भी लाहौर में ही मौजूद है हम नेक्स्ट एपिसोड में आपको वो भी दिखाएंगे इनकी जो पैदाश का साल है वो सोलह सौ अठारह बताया जाता है और इनकी शादी मुगुल शहनशाह शाह जहाँ के सबसे बड़े बेटे और जो वली अहद थे दारा शिकोह उनके साथ हुई थी अभी शाहजहाँ ज़िंदा ही था कि उसकी ज़िंदगी में ही उसके बेटों के दरमियान तख़्त की जंग शुरू हो गई थी जो ही मुगल सल्तनत के बाद में जाके जीवाल की वजह भी बनी थी क्योंकि इनके यहाँ कोई एक प्रॉपर सिस्टम नहीं था कि इसके बाद किसने बादशाह बनना है इसके बाद किसने बनना है इसके बाद किसने बनना है होता यही था कि जंग होती थी सारे भाई आपस में लड़ते थे जो जंग जीत जाता था या जिसका असर ज़्यादा होता था वो बादशाह बन जाता था और वह अपने बाकी सारे भाइयों को कत्ल करवा देता था तो यहाँ पे भी जो ही हुआ था शाहजहाँ की ज़िंदगी में ही उसके बेटों के दरमियान तख्त नशीनी की जो है वो जंग शुरू हो गई थी इसी तख़्त नशीनी की जंग के दौरान ही जो हेड थे जिनका बनना था बादशाह दारा अशको उनको शिकस्त हो गई थी अपने जो उनके दूसरे भाई थे औरंगज़ेब आलमगीर के हाथों और इसी शिकस्त के दौरान ही इन्हें यहाँ से भागना भी पड़ा था और इनके साथ इनकी बीवी भी थी और इन आ, ये अपनी जिला वतनी के दौरान बलूचिस्तान में जा रहे थे और वहीं पे ही सफ़र की तकालीफ और कुछ बीमारियाँ भी हो गई थी जिसकी वजह से इन नादरा बेगम की बलूचिस्तान में ही डेथ हो गई थी कुछ हमारे हिस्टोरियन ये भी लिखते हैं कि उनकी जो वफात है वो ऐसा हाल या पेचिश की वजह से हुई थी और उनकी जो तार, तारीख़ वफात वो बताई जाती है वो सोलह सौ उनसठ बताई जाती है अब यहाँ ये सवाल होता है कि अगर इनकी डेथ बलूचिस्तान में हुई थी तो इनका मकबरा लाहौर में कैसे बना है बेसिकली ये जो नादरा बेगम थी इनको एक बड़ा रूहानी अटैचमेंट थी हज़रत मियाँ मीर के साथ तो इनकी वफा के बाद ये बात उनके हस्बैंड जो दारा शक्ू हैं वो भी जानते थे तो इनकी वफात के बाद दारा शक्ू के जो बाकी कुछ फ़ौजी बचे थे तो उन्होंने इस अपनी बीवी की जो बॉडी थी उसको वहाँ से लाहौर के लिए रवाना कर दिया था और इनको हज़रत मियाँ मीर के दरबार के बिल्कुल साथ दफन किया गया था ये तो होगी इनकी हिस्ट्री थोड़ी सी एक शॉर्ट सी अब हम इसकी थोड़ा सा स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि इसका स्ट्रक्चर कैसे है बेसिकली ये जो मकबरा एक तालाब के दरमियान में तमीर किया गया था खैर अब तो उस तालाब का नामो निशान भी नहीं है और वो बिल्कुल खुश हो चुका है ये जो मकबरा है सेम जो मेजोरटी है मुगल एरा की बिल्डिंग्स की वो मुरबा शक्ल में तमीर किया गया और इसकी दो मंजिलें हैं और इसका जो मरकजी हिस्सा है उसकी एक ही मंजिल की शक्ल में है और जो मकबरे की अंदरूनी और बैरूनी दीवारें हैं उनको गालबकारी और दूसरी जो पेंटिंग्स हैं उनसे आरस्त किया गया था इस मकबरे की भी बुरी हालत रही थी काफ़ी अरसे से क्योंकि हमारी तोजह तो होती नहीं इन चीज़ों की तरफ बाद में खैर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने गवर्नमेंट ऑफ पंजाब आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ने इसको इस रजिस्ट्रेशन पर काम किया वर्ल्ड बैंक का भी इसमें तवान शामिल था और इसको उन्होंने बाद में रिस्टोर कर लिया है अब हम आ, हमें यहाँ सेम वही मसला मिला था कि हम इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग तो के लिए गए तो वहाँ पर जाकर हमें पता चला कि इसको तो ताला लगा हुआ है आप अंदर नहीं जा सकते तो आप वीडियो में देख सकते हैं इसके साथ एक बारादरी भी बनी हुई है जो कि पानी के आने जाने का ज़रिया था तो हम वहाँ से चढ़ के फिर दीवार फलांग के ही मकबरे के अंदर गए जितनी भी हमने रिकॉर्डिंग की हुई है ये हम दीवार पलांग के अंदर गए थे और हमने वहाँ से रिकॉर्डिंग की हुई है जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि गवर्नमेंट को चाहिए कि भाई ऐसी लोकेशन को ओपन करके रखें टूरिस्ट आएंगे कोई वीडियोज़ बनाएगा कोई पिक्चर बनाएगा वो आगे जा शेयर करेंगे तो लोगों को पता चलेगा कि यहाँ पर ये यह पॉइंट है इसको एक्सप्लोर करें और बाकी लोगों के साथ भी इसको जाके हम शेयर करें लेकिन मजोरिटी है जो हमारी बिल्डिंग्स हैं वही इशू है या तो लॉकड हैं आप अंदर नहीं जा सकते अगर आप अंदर जा सकते तो आप इसमें वीडियो नहीं क्रिएट कर सकते तो मेरा गवर्नमेंट को भी मैसेज है कि काइंडली इस, इस इशू को देखें और इसके ऊपर अपना कोई एक इसका परमानेंट सोलूशन निकालें यह मकबरा सत्रवीं सदी का है और इस मकबरे की तमीर जो औरंगज़ेब आलमगीर ने करवाई थी जो भी उनके इशूज़ थे तख्त नशीनी के ईवन के बाद में उन्होंने अपने भाईदारा शुगो को कत्ल भी करवा दिया था और उसकी आज तक भी तारीख में उसकी खबर के बारे में किसी को कोई कन्फर्म सोर्स नहीं है कि उसकी खबर कहाँ पर लेकिन उसकी जो भाभी थी और जो दारशकों की बेबी थी उसकी खबर के ऊपर जो मकबरा है वो औरंगज़ेब आलमगीर ने अपने ही दौर में तामीर करवाया था अपने दौर की ये सत्रहवीं सदी में जब ये बिल्डिंग बनी थी तो अपने दौर की एक बहुत ही पुरशिकवा इमारत थी और इस पर बहुत ज़्यादा औरंगज़ेब ने ख़र्चा भी किया था लेकिन वही है कि जैसे जैसे टाइम गुजरता गया कुछ टाइम की वजह से इसका हुआ और कुछ जो बाद में गवर्नमेंट्स चेंज होती रही उन गवर्नमेंट्स में इस मकबरे को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा गया है जैसे कि जो हमारा सिख पीरियड था वो जितने भी लाहौर के या पंजाब के हमारी स्पेशली जो मुस्लिम्स के मज़ारात या मसाजिद या बाकी इस तरह की बिल्डिंग्स थी उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया गया उनके जितने भी कीमती पत्थर थे या जो भी चीज़ वहाँ से निकाल के कहीं और यूज़ की जा सकती थी वो वहाँ से निकाल के आगे जा के इस्तेमाल की गई और सेम इस मकबरे के साथ भी हुआ बाद में ब्रिटिश अर्जन भी अपना हिस्सा डाला और जो कुछ रहती रहती कसर थी वो हम पाकिस्तानी भी थे तो हमने कहा हम भी अपना हिस्सा इसमें ज़रूर डालें लेकिन मैंने आप इस वीडियो में पुरानी पिक्चर्स भी अटैच की हैं आप उसमें देख लेंगे कि ये पहले मकबर किस हालत में था और अब ये किस हालत में यहाँ पे मौजूद है बहरअल गवर्नमेंट ने अच्छा स्टेप लिया इसको वर्ल्ड बैंक के तम से इसको रिस्टोर किया और अब इसका बाग और जो तालाब है वो तो ख़त्म हो चुका है वीडियो में आप देख रहे होंगे कि ये संडे का दिन था जिस दिन हम ये वीडियो रिकॉर्ड करने गए थे हर तरफ लोग क्रिकेट खेल रहे हैं और इवन के इसका जो ग्राउंड है वहाँ पे शादी का सेटअप भी चल रहा है मतलब ये हमारे मुतलका डिपार्टमेंट से ही हो रहा होगा आप इसमें एक पॉइंट आउट करने वाला आप वीडियो नहीं क्रिएट वहाँ जाके बना सकते लेकिन आपको ये वाली परमिशन बड़ी आसानी से मिल जाती हैं और मैं आप सब लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस तरह की इमारत पे जाएं अपनी हिस्ट्री को देखें और ताकि आपको भी हमारे जो तारीख़ी वर्सा है उसके बारे में पता चले अब तक के लिए इतना ही अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी ख्याल रखिएगा अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हूँ और आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगे तो आप अपने इस, आ, हमारे कंटेंट को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें आप हमें यूट्यूब चैनल पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं लेकिन अगेन मैं यही ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ऐसी साइट्स को ज़रूर विज़िट करें क्योंकि ये हमारा एक तारीखी विरसा है जो और जो कौमें अपनी तारीख़ या अपनी माजी को बुला देती हैं तो आगे उनका फ्यूचर में उनके लिए कुछ भी नहीं रहता और यहाँ गवर्नमेंट को भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि टूरिस्ट को या जो वीडियो क्रिएटर्स हैं उनको फैसिलिटेट करें ताकि वो आके यहाँ वीडियो क्रिएट करें या जो भी है वो यही लोग हैं जो एक्सप्लोर कर रहे हैं चीज़ों को हमें इस चीज़ का तो कोई फ़ायदा नहीं है ना हम यहाँ से जाते हैं जाके वीडियो क्रिएट करते हैं फिर टाइम निकाल के जाना वापस आके उसमें एडिटिंग करनी उसको बाद में सोशल मीडिया पे अपलोड करना हमारा सिर्फ इसमें मकसद ये है कि हम अपनी तारीख के बारे में हम उन सब लोगों को बताएं जो किसी भी वजह से नहीं देख सकते और जो यहाँ पे मौजूद नहीं है ताकि वो लोग भी इसको हमारे हिस्ट्री को देखें जैसे जो लोग फ़ारन में बैठे हैं या आउट ऑफ लाहौर हैं वो इस हिस्ट्री को देखें ठीक तो व्यू रिक्वेस्ट थी एक आपसे और एक गवर्नमेंट से कि इन दोनों के ऊपर नज़र ऐसानी करना चाहिए अल्लाह हाफिज़ जी अपना और अपने प्यारों का ख़्याल रखिएगा